प्रणाम नमस्कार, मैं गायक दीपक दिलदार, थावे धाम धतिंगना, जिला गोपालगंज बिहार। आज हम दीपक दिलदार ऑफिशियल से हम अपन दो शब्द आप सबके बीच रखे जा रहल बानी। मेरा जिंदगी धन्य हो गया आप सबों का प्यार दुलार आशीर्वाद पा करके। मैं आज बहुत खुश हूँ कि ये गाना सन 2013 में मैंने गाया था एंगल म्यूजिक से, संगीत रत्नेश के राय जी, डुएट में खुशबू उत्तम, गीतकार कृष्णा बेदर्दी जी लिखे थे। और उतना ब्लास्ट गाना नहीं हुआ, बट कोई नहीं, ये गाना भोजपुरी के स्वर सम्राट बड़े भैया पवन सिंह जी के आवाज़ में ये गाना इतिहास रच दिया। और व्यूअर्स के मामला में सबसे बड़ा ये गाना दिया बुता के पिया क्या किया, ये गाना है। मैं बहुत खुश हूँ और गायकों में सबसे मेरा भाग्य है कि कहीं ना कहीं भोजपुरी इतना बड़ा लेवल से इतना व्यूअर्स के मामला में ये दिया बुता के गाना रहा, जिसमें 100% नहीं, 50% नहीं, कम से कम 25% मेरा भी तो योगदान है। मैं इसलिए अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ। और कोई बात नहीं, मेरे आवाज़ में ना सही, बड़े भैया पवन जी के ही आवाज़ में सही कुछ भी है। हम भोजपुरी से हैं, भोजपुरी मेरे लिए सब कुछ है, भोजपुरी से ही जीते हैं, भोजपुरी से लोग ही मुझे जानते हैं। तो बड़े भैया स्वर सम्राट पवन जी के ही आवाज़ में सही ये गाना पूरी दुनिया में बजा और दुनिया के लोगों ने जाना, ये मेरा भाग्य है। मैं चाहूँगा कि ऐसे ही भोजपुरी मेरा आगे बढ़ता रहे। और हमारे ही आवाज़ में नहीं सही, क्या भैया के ही आवाज़ में ये गाना हिट हो और सब हिट हो। मैं आगे सब जो भी गाना है मैं आप सबों के बीच रखूंगा। फिलहाल में मैंने उनको सजन चुन लिया, एक मूवी रिलीज हुआ है जिसमें भी मेरा गाना कौना जिला के जिलेबी हो ये बबनी, जो मैं 2017 में वेव म्यूजिक से वो गाना गाया था और वीडियो भी अपलोड है बहुत पहले से ही, 8-10 लाख व्यूवर्स भी होगा। तो बहुत खुशी हो रहा है कि फिर दूसर का गाना भैया गाए हैं। बस आप लोग ऐसे ही प्यार दुलार देते रहिए ताकि मैं भी एक भोजपुरी का छोटा सा भी अंग बन के आप सबों के बीच रहूं। तो आइए, मैंने उनको सजन चुन लिया मैं जो गाना, आरा के वो ठेला ली चटक बक्सर के बिंदिया नहवा दा के नथुनी, आरा के वो ठेला ली चटक बक्सर के बिंदिया नहवा दा के नथुनी, तकावन जिला के जिलेबी हाऊ हे बबुनी, तकावन जिला के जिलेबी हाऊ हे बबुनी। ये गाना मैंने उनको सजन चुन लिया मैं आप सब के बीच, ये मेरा गाना फिर भोजपुरी जगत के सिरमौर भोजपुरी के सम्राट बड़े भैया पवन जी ने अपने आवाज़ से गाए हैं। और मैं इस गाने से बहुत खुश हूँ और माँ शारदे से महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि मेरे आवाज़ में नहीं सही, भैया के ही आवाज़ में ये गाना पूरे विश्व में बजे, बस यही प्रार्थना करता हूँ। जो मैं गाया था शब्द मेरे आवाज़ में आप सब सुन सकते हैं। बस इसी के साथ आप सब से हम विदा लेना चाहता हूँ और मैं आप लोगों से ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, क्योंकि जो भी है आज भोजपुरी का दिन है, आज जो भी देख रहे हैं सब भोजपुरी से ही मुझे लोग जानते हैं। बचपन से ही स्ट्रगल किया मैंने, मेरे फादर बचपन से ही नहीं रहे और मैंने अपने संगीत की दुनिया में बहुत ही दिन बिताया और जिसका परिणाम मुझे मिला है, ऐसा कुछ नहीं नहीं मिला है। आप लोगों ने इतना प्यार दिया कि मेरा गीत रतिया कहाँ भी तोलो ना, बॉलीवुड हाफ गर्लफ्रेंड में जा करके बजा,
श्रद्धा कपूर, अर्जुन कपूर भी इस गाने पे झूमे। आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, ये गीत मेरा आईफा अवार्ड लंदन में भी बाजा। शत्रुघ्न सिन्हा जी, गोविंदा जी, बड़े भैया दिनेश लाल निरहू जी, और उसमें रवि किशन भैया, पवन भैया भी उसमें शामिल थे। उतने लेवल से गाना बजा है मेरा। मेरा गाना हाफ गर्लफ्रेंड में भी बजा, काफ़ी प्यार दुलार मिला, जिसके बदौलत आप लोगों के आशीर्वाद से मुझे बेस्ट भोजपुरी सिंगर का अवार्ड मिला, दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड। मैं ज़िंदगी में कभी सोचा नहीं था मेरा। बस आप लोग ऐसे ही प्यार दीजिए, दुलार दीजिए कि मैं अच्छा से अच्छा गाना गाऊं और बड़ा से बड़ा हिट हो। आप लोगों के आशीर्वाद से मेरे आवाज़ में नहीं सही, कोई भी लोग आए कॉपी करके चाहे उठा करके, वो बड़ा हिट हो तो कहीं ना कहीं मेरा भी चारना ही योगदान रहेगा उसमें। भोजपुरी मेरे लिए सब कुछ है। बस आप लोग ऐसे ही प्यार दुलार दीजिए अपने छोटे भाई दीपक दिलदार को, क्योंकि क्या कीजिएगा, यह दुनिया का दस्तूर है, कौन किसका करीब होता है ये तो अपना अपना नसीब होता है, कौन किसका करीब होता है ये तो अपना अपना नसीब होता है। क्या कीजिएगा, जो दिल से कलाकार होता है वो अक्सर ही गरीब होता है। बता दूं कि दिया बुता के कृष्णा बेदर्दी जी का वो गाना लिखा हुआ था, 2013 में मैंने गाया था, और ये गाना अभी कौना जिला के जिलेबी हो भी आप सब देख सकता नहीं, विशेष का कहे के बा। यही के साथ आप सबसे विदा लेता नहीं, आप सब ऐसे ही छोट भाई पे प्यार आशीर्वाद बनल रखें। हर हर महादेव, जय माता वाली।